तो दोस्तों आइए देखते हैं पंजाब के एक और टॉप डेयरी फार्म सरब चीमा डेयरी फार्म का वीडियो। हमने इनके फार्म का कवरेज पहले भी किया है और आज देखते हैं कि ये क्या नया लाए हैं और कितनी शानदार ये हॉलिस्टीन फ्रीशियन गाय हमारे साथ शेयर करने जा रहे हैं। ये जो फार्म है ये पंजाब के गांव बजाज जिला जलंधर में लोकेटेड है और यहाँ पर काफ़ी अच्छी जो है हॉलिस्टीन और जर्सी गाय हमें देखने को मिलती हैं। दोस्तों हमारी कोशिश है कि जितने भी जो टॉप के पंजाब के कैटल सप्लायर हैं, डेयरी फार्म्स हैं, पशु मंडियां हैं, उनका कवरेज हम आपके साथ शेयर करें। तो आज हम सरब चीमा जो फार्म है उसका एक और वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो के बारे में आपका जो भी फीडबैक है उसे आप हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। जिन दर्शकों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन जो है उसे ज़रूर दबाएं। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये भाई साहब आपका जरा इंट्रोडक्शन दीजिए। जी सर जी मेरा नाम है जी सरबजीत सिंह। हाँ जी। विलेज अपना जी बजाज, हाँ जी, जो कि जलंधर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। बजाज विलेज है और डिस्ट्रिक्ट ये जलंधर पड़ता है जी। अच्छा, तो जो आपका गाय का सेल परचेज का काम है जी, और आपके पास कितनी गाय अवेलेबल होती है जी ज़्यादातर? हमारे पास सर जी तकरीबन 25 से 30 एनिमल रहते हैं फार्म में। अच्छा, सेल करने के लिए। ठीक है। तो अब आप ये सजेस्ट करो कि जो भी लोग हमारे पास में यहाँ पंजाब में गाय ख़रीदने आ रहे हैं और यहाँ पे इजीली गाय कितने लीटर की अवेलेबल है या टोटल कहाँ तक की गाय जा चुकी है, उसके बारे में आप क्या बताएंगे? तो जी बात ऐसे है, वैसे तो पंजाब में आपको 70-75 लीटर वाली गाय भी आपको मिल जाएगी। हाँ जी। जो अच्छे डेयरी फार्म हैं जिनके पास अच्छे सीमन से तैयार हुई गाय हैं, हाँ वो जी। तकरीबन 65-70 लीटर तक भी दूध दे देती हैं। ठीक है। जी। तो मार्केट में जो है कोई ख़रीदना चाहे तो इजीली अवेलेबल हाईएस्ट कितने में मिल जाती है? जो मार्केट में आपको अगर गाय खरीदनी है तो आपको तकरीबन 30 से 35 लीटर तक की जो मैक्सिमम गाय है वही आपको मिल जाएंगी। अच्छा। जो कि किसान सेल करते हैं ना, जिनको ज़रूरत होती है वही बेचता है। अच्छा अच्छा। और जैसे अगर आपको इसके ऊपर की गाय का करना है प्रबंध तो आपको खुद तैयार करनी पड़ेगी अच्छे सीमन लगवा करके। पहली बात तो सर जी ये है, जो 30 से 35 लीटर से ऊपर की गाय है उनका जो एनवायरनमेंट है वो बहुत ज़्यादा होना चाहिए क्लियर, क्योंकि उसमें क्या हो रहता है टेम्परेचर का ध्यान रखना पड़ता है। इन गाय की जो सेहत है उनका ख्याल रखना पड़ता है। जो 40-45 लीटर वाली हम गाय बोल देते हैं, जब अपना डेयरी फार्म ही छोड़ती है ना तो उसको एडजस्ट कर पाना बहुत मुश्किल बात है। क्योंकि ये जो दूध आप बोल रहे हो 50-60 लीटर या 40 लीटर, ये तकरीबन 3rd और 4th ब्यात में एनिमल इतना दे पाता है। जो फर्स्ट लैक्टेशन और सेकंड लैक्टेशन की गाय है वो इतना दूध नहीं देती। उनका जो 30 से 35 किलो का ही रिकॉर्ड रहता है। बोलने वाले जो मर्जी बोले वो बात लगे। अच्छा अच्छा। तो ये जो एक गाय आपके आगे खड़ी है ये क्या पोजीशन है इसकी? ये सर जी तकरीबन रात ही इसने बच्चा दिया। अच्छा, आज रात की भी आई? हाँ, आज रात की गाय है। ये बछड़ी भी 2 दांत है। 2 दांत बछड़ी है। हाँ, फर्स्ट लैक्टेशन है इसका। फर्स्ट लैक्टेशन 2 दांत। सुबह इसका तकरीबन 14 लीटर खीस निकाला हमने। अच्छा, 14 लीटर इसने पहली बार में दूध खाली किया है, जो खीस इसको बोला जाता है। और पीछे इसके बहुत ही ज़बरदस्त बछड़ी है जो टाइसन सीमन की है। वो भी आपको बाद में दिखा देंगे। बहुत ही अच्छे सीमन से बछड़ी ये तैयार हुई थी। खुद भी ये तकरीबन 24 महीने के आसपास की है। अच्छा, 24 महीने की उम्र के अंदर ये बछड़ी तैयार हुई है। फर्स्ट लैक्टेशन है इसका। फर्स्ट लैक्टेशन। तो आप जैसे ये 3rd पे जाते जाते कितने लीटर तक पहुंचने की उम्मीद रखते हो? ये गाय अगर कोई अच्छी संभाल करेगा इस गाय की तो ये तकरीबन 45 तक जाएगी। क्योंकि ये जो क्वालिटी है वो तो ब्रीड है, आप देख रहे हो अपने सामने, आप किसान भाई भी देख रहे हैं कि ये सबसे ऊपर की क्वालिटी हम बोल सकते हैं। इसके लेग की देख लो आप, और इसके अडर की शेप देखो, इसका कलर देखो कैसा कलर है इसका, और जो शरीर बनकर और इसका जो बॉडी है वो देखो, इसकी जो चमड़ी है। क्योंकि खासकर जब जानवर की खरीदो फरोख्त करनी होती है तो यही चीज़ें देखने लायक होती हैं। इसके अडर के जो
तो उसका डिस्टेंस देखो आप जैसे फर्स्ट लैक्टेशन में ये बछड़ी है, 2 दांत है, तो थनों का गैप देखो इसमें कितना अंतर है इसमें, और अडर की क्वालिटी देखो बिल्कुल जैसी होनी चाहिए। तो ये नियर अबाउट कितनी कीमत की होनी चाहिए? सर जी इस बछड़ी का जो आज का मार्केट प्राइस है आपको तकरीबन ऐसी बछड़ी 65 से शुरू होके 85 तक आपको मिल जाएगी। अच्छा जी ठीक है। और इधर जो ये एक बछड़ी और दिख रही है, इसकी क्या पोजीशन है? ये भी 2 दांत है जी बछड़ी, अच्छा ये भी 2 दांत है। ये भी फर्स्ट लैक्टेशन में है, 2 दांत है। ये भी अच्छे सीमन की बछड़ी तैयार हुई है, लेकिन इसका और इसका क्वालिटी में थोड़ा सा डिफरेंस आता है। तो ये जो है कितने दिन लेती है अभी? ये भी तकरीबन हमारे हिसाब से 2-4 दिन लेगी होगी। 2-4 दिन और लेती है। और इसकी पहली बार में कितना दूध देने की उम्मीद रखते हो आप? सर ये भी बछड़ी फर्स्ट टाइम में तकरीबन 25 से 30 लीटर तक के एवरेज में रहेगी। 25-26 किलो आप मान के इसका चलिए। ठीक है। जी 2 दांत बछड़ी है ये 2 दांत में है। जी। तो भाई साहब इस जोड़े की कितनी कीमत होनी चाहिए हिसाब से? सर जी इसका जो मार्केट प्राइस है वो सभी का अलग अलग है। अलग कोई भी डेयरी फार्मर है अपनी चीज़ अपनी चॉइस से बेचता है, हाँ जी। लेकिन हमारी डेयरी में ये जोड़ी अगर कोई किसान भाई खींचना चाहे तो ये हम आपको 145 में प्रोवाइड करवा देंगे। 1,45,000 रुपये में इस वक्त ये जोड़ा मिल सकता है। दोनों 2 दांत बछड़ियाँ हैं। दोनों 2 दांत बछड़ियाँ हैं। इसने बच्चा दे दिया फीमेल का, ये मतलब अच्छा एक के नीचे फीमेल का ऑफ हो चुका है, एक अभी बयानी बाकी है। तो आपका एक बार ही फ़ोन नंबर बोलना जी। मेरा नंबर है जी 7508023218। ठीक। और भी कोई नंबर होगा जी? हाँ जी एक नंबर हो रहा है जी हमारा, वो भी आप नोट कर लीजिए। हाँ जी 9815946357। ठीक है। थोड़ी सीधी है, कठिन जोड़ा कट्ठा कर